आखिर इस लड़की के छींकते ही इसकी गर्दन क्यों अकड़ गई? मैं बताऊंगा। लेकिन अगर आप अपनी माँ से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। जब वह छींक रही थी तो उसकी रीढ़ की एक डिस्क फट गई और जब वह टूट गई तो उसके दो कशेरुकाओं के बीच एक नस फंस गई। अचानक वह हिल नहीं सकी और इस कारण उसके 3 अलग अलग ऑपरेशन हुए। फिर भी उसे अत्यधिक दर्द सहना पड़ा। अगले 2 वर्षों तक वह बिस्तर पर पड़ी रही और उसे इतना तीव्र पेन किलर खाना पड़ता था कि उसे होलिजिनेशन होने लगता था। लेकिन अंततः डॉक्टरों ने उसकी रीढ़ की हड्डी को फिर से बोल्ट की सहायता से ठीक कर दिया, जिससे महिला फिर से पहले जैसे हो गई, पर उसके अंदर छिकने का डर बैठ गया।